नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तपन और मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल सर्विस हीरो में आप सभी लोगों का स्वागत है। हमारे यूट्यूब चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना और बेल आइकन में क्लिक करना। अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियोटी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों, देखा था मेरा टाटा इंट्रा V30 BS6। दोस्तों, टाटा इंट्रा सबसे पहले निकला है V10, उसका V20 BS4 मिनी ट्रक चेसिस। दोस्तों, BS4 अभी मार्केट में बंद हो चुका है। अभी टाटा मोटर्स ने नया मॉडल में लेके आया टाटा इंट्रा V30 BS6, अभी मार्केट में लॉन्च करने वाला है। इंट्रा V30 BS6 बाहर से देखने में जितना अच्छा और केबिन का अंदर में उतना ही बढ़िया गेटअप बनाया है। इंट्रा V30 BS6 में 1.5 लीटर 1500 सीसी 70 हॉर्स पावर 4 सिलेंडर इंजन दिया। बैग डाला 8.8 फुट पीछे का लोडिंग सिस्टम और 3.5 टन लोड कैपेसिटी। व्हील बेस 2450 मिलीमीटर 40 इंची रेडियल टायर। ब्रेक सिस्टम फ्रंट डिस्क ब्रेक और रियर ड्रम ब्रेक। टाटा इंट्रा V30 BS6 मार्केट प्राइस 6,50,000। इंट्रा BS6 V30 ए डबल कैम युक्त कॉमन डेल्फी पंप इंजन है, आपको दिखाई दे रहा। ये हाई प्रेशर पाइप है और ठीक सिलेंडर हेड कवर का बीच में इंजेक्टर जो नोजल बोला जाता है वो फिटिंग है और ये इश्यू है। दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक गाड़ी। और दोस्तों, जो केबिन है, केबिन का अंदर में देखिए इसमें साउंड सिस्टम दे चुका है। एक्सीलरेटर पैडल, ब्रेक पैडल और साइड में क्लच पैडल। दोस्तों, टाटा इंट्रा V30 BS6 में इसमें पावर स्टीयरिंग दे चुका है ड्राइवर लोग का सुविधा के लिए। ये डिजिटल मीटर है, इसमें डिजिटल किलोमीटर। ये फ्यूज बॉक्स। इंट्रा V30 BS6 में 5.5 लीटर 15W40 CI4 इंजन ऑयल लगता है। दोस्तों, ये है पुश चाबी। चाबी ऑन किया, देखिए डिजिटल मीटर है, लाइट जल रहा है। दोस्तों, ये है ऑयल फिल्टर। इंट्रा V30 BS6 में 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स। एक गियर बॉक्स का जो व्हीकल स्पीड सेंसर आपको दिखाई दे रहा। दोस्तों, टाटा इंट्रा V30 BS6 में सिंगल बैटरी 12 वोल्ट का ही बैटरी लगता है। अभी एक गियर बॉक्स का ठीक देखिए दाहिना साइड में ये फ्यूल फिल्टर और वाटर सेपरेटर, एयर क्लीनर, इसका अंदर में एयर फिल्टर है। एयर क्लीनर का ऊपर में देखिए सर्विस इंडिकेटर और ठीक उसका ऊपर में देखिए HM सेंसर व यस मस प्रेशर सेंसर लगा हुआ है। दोस्तों, टाटा इंट्रा V30 BS6 न्यू मॉडल में बहुत बढ़िया ट्रक चेसिस है। दोस्तों, ये रहा मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिए दोस्तों और शेयर कीजिए।